Good morning, students. So before starting today's topic, let's recall the things which we have learned in the last lecture. In the last lecture, we had discussed about modern currency, modern form of currency, and we learned about the old form of currency also, means in the past time the barter system was there, and after that the rulers, they made coins, means the coins made on the name of the rulers, okay. Means the gold, silver, copper coins were used at that time. And if we talk about the modern currency, so we know very well that in modern time, means at present time, we use paper currency and paper notes and coins. And next thing about deposit with banks, also we learned that those money we deposit in bank, we use as direct, means in the form of cash also, or through check also we use that money, means without use of cash. And next thing about online payment and about means Google Pay, Phone Pay, all these things we had discussed. So up to now we had discussed about money, that what is money, okay. Next thing, old form of money, new forms of money, okay. And the next thing, deposit with banks. Now we are doing the chapter, third chapter now, and the chapter name is money and credit. So money we have learned, so now the turn is next term, that is credit. In credit we include loans, okay. Credit means loans. So here we will discuss about the loan. So our next heading that we will discuss today, that is loan activities, okay. So our next heading, loan activities of banks. So now we will discuss that how the means the banks, they perform their duties, they perform their activities, okay. What are the loan activities, how the bank provide these loan facilities, okay. So see, in the last lecture also we had discussed that people deposit their money, though means the surplus money in banks now, and in return bank give them interest. So let's start with that topic. So first heading, what do the banks do with the deposits? Deposits, we know very well that we deposit our money in bank na, which they accept from the public, okay. Ki jo bank ko jo public, jo means jo people jo apne money jo deposit karate hain, ki bank uska kya karta hai. Now the question is this. So with this heading we will start our today's topic. So let's start. See beta, here this is bank, okay. Means all banks, you can include any type of bank. So in here two types of peoples are there. First group of depositors, means who are depositors, who deposit their money in banks, means those have surplus money na. Means if we talk about first group is depositors. Depositors means the group of those people who are having surplus money, okay. Like business persons ki uska acha means profit hua, usko to uske paas surplus money hai, then he deposits his money in bank. And the next thing, the means service person, ki unki salary aati hai to surplus salary, jo surplus money hoti hai, they deposit that money in bank, okay. Like farmers hai, after harvesting the farmers, means suppose a farmer gets money, then he deposits that money in bank also. So here the depositors. So first thing we will do about these, okay. We will learn about these people. First, depositors. Depositors means they are having surplus money na. So these type of people, what they do, people make deposits, okay. They make deposits because they deposit their money in बैंक. अब बैंक के पास पैसा आ गया, ठीक है. अब बैंक क्या करता है, इन रिटर्न, इन लास्ट वीडियो ऑल्सो वी डिस्कस्ड दैट वाई वी डिपॉजिट आर मनी इन बैंक. फर्स्ट फॉर सेफ्टी पर्पज, सेकेंड बिकॉज इन रिटर्न वी गेट इंटरेस्ट, ओके. बिकॉज बैंक प्रोवाइड अस इंटरेस्ट, सो दैट इज वाई फॉर बेनिफिट वी डिपॉजिट आर मनी इन बैंक. सो if we talk about depositors, so depositors are the people those make deposits in bank,
and in return, what bank do? Bank provide them interest. Okay, so while withdrawing gets interest, means when these depositors, they withdraw their money, in return they get interest. Okay, so it is understood up to here, means depositors, they make deposit in bank and return they get interest. Now the question is this, कि जो बैंक है, एक तो उनके पैसे को सेफ रखता है, ठीक है, डिपॉजिट करता है, और सेकंड इन रिटर्न कि उनको इंटरेस्ट भी देता है. अब ऐसे तो बैंक पैसा ले रहा है और बदले में उनको इंटरेस्ट भी दे रहा है, इंटरेस्ट के साथ उसका पैसा वापस दे रहा है. ऐसे तो बैंक, मतलब इस बैंक के पास इतना पैसा कहाँ से आता है, और वो कैसे अरेंज करता है कि वो डिपॉजिट भी करता है और इंटरेस्ट पे भी करता है लोगों को. नाउ वी विल सी द अदर पर्सपेक्टिव. ओके, एंड दैट इज ऑन द सी बोरोवर. अब बोरोवर means the borrowers, this in this we can include those people who are in need. Okay, means these type of people, they need money, they need loans, and who provide them loans? Bank. Okay, so next thing, if we talk about the bank, see bank borrower also means borrowers, they take loan from bank, so bank provide them loans. So people take loans. Now borrowers and depositors, see beta, these two groups are opposite. See, people make deposit, depositors, and borrower means they need money. So people take loan from bank. So bank provide them loan, but in return, here in return, people repay loans with interest. Means here the bank charge interest on them, and here bank pay interest on them. So understood, these are the difference. Ki bank here depositors pe kya karta hai, depositors ko pay interest to depositor, but here bank charge interest on borrower. Okay, means people take loan from bank and in return they repay interest in bank. So understood. Now the thing is that how bank maintain this type of activity. So let's take one example. See beta, first thing, depositors. Now let's assume that ki jo depositor hai, ab ye to hai nahi ki ek hi person hai jo bank mein money deposit kara tha, bahut sare hote na group of people. Suppose ki hum ye maan lete hain ki 1 year, okay, ki 1 year mein as 10 lakh rupees कि जो डिपॉजिटर्स हैं वो 10 लाख रुपीस बैंक में डिपॉजिट कर रहे हैं उन्होंने, ठीक है, ग्रुप ऑफ पीपल है डिपॉजिटर्स हैं, दे डिपॉजिट 10 लाख अमाउंट इन बैंक. ओके, एंड नाउ हियर व्हाट बैंक डू, बैंक गिव देम 5% इंटरेस्ट रेट. ओके, मींस आफ्टर 1 year दे गेट 5% इंटरेस्ट रेट ऑन दीज अमाउंट. मीन्स 10,50,000. ओके, सो दिस अमाउंट मीन्स दे विल गेट वेन दे विदड्रॉ देयर मनी, बिकॉज बैंक प्रोवाइड देम 5% रेट ऑफ इंटरेस्ट. ओके, सो दिस इज ऑन द पर्सपेक्टिव ऑफ डिपॉजिटर्स. नाउ अब बैंक क्या करता है, ये जो 10 लाख रुपीस बैंक के पास आते हैं, तो बैंक क्या करता है, बैंक इस मनी को किसको देता है, बोरोवर्स को लोन देता है, ठीक है, विद द हेल्प ऑफ दिस मनी. सपोज कि यहाँ से बैंक के पास आ गए 10 लाख रुपीस, अब बैंक ने क्या किया, इस मनी से जो जिन पीपल को, जो नीडी पर्सन्स थे, जो बोरोवर्स थे, सपोज कि किसी को बिजनेस स्टार्ट करना था, किसी को एग्रीकल्चर के लिए लोन चाहिए था, किसी को एजुकेशन के लिए लोन चाहिए था, किसी को होम लोन चाहिए था, तो बैंक क्या करेगा, उन नीडी पर्सन्स को लोन प्रोवाइड करता है विद द हेल्प ऑफ दिस मनी. ओके, सो नाउ अंडरस्टूड कि बैंक के पास पैसा कहाँ से आता है, फ्रॉम द साइड ऑफ डिपॉजिटर्स. ओके, अब डिपॉजिटर्स से बैंक के पास आ गया 10 लाख रुपीज़. Now the question is this, that if bank give this amount to the borrowers, then in between if
they demand their money, then how bank will give them money? Okay, so beta, jo bank ka jo function hota hai, it is work on probability. Okay, ye probable kiya jata hai ki jo sare ke sare jo depositors hai, they do not demand money एट अ सेम टाइम. मीन्स ऐसा नहीं कि सपोज कि 100 डिपॉजिटर हैं एक बैंक के, कि 100 के 100 एक ही दिन आ जाते हैं कि हमें अपना पैसा निकालना है. तो बैंक ये अज्यूम करके चलता है कि जो सारे डिपॉजिटर्स हैं वो एक पार्टिकुलर टाइम पे, एक पार्टिकुलर डे पे सारे के सारा अमाउंट विदड्रॉ नहीं करेंगे. ठीक है, मीन्स ये जो 10 लाख रुपीज जो बैंक के पास है, ऐसा नहीं होगा कि सारे के सारे डिपॉजिटर एक ही दिन आएंगे. ओके, सो विद दिस अंजेक्शन they means provide loans to the people. But see, remember here ki phir bhi ki depositors hai, suppose ki 2 or 3%, 10 or 15%, they withdraw their money. So for that purpose in your book it is also given that bank kept 15% of that part. Or okay, means to 15% hai jo total jo डिपॉजिट जो बैंक के पास आया है, जितना अमाउंट आया है. सपोज यहाँ पे 10 लाख है, तो 10 लाख का 15% बैंक अपने पास रखता है कि अगर इमरजेंसी में कि जो कोई भी डिपॉजिटर्स, मान लो कुछ डिपॉजिटर्स जो बैंक में आते हैं जिनको मनी की नीड हो जाती है, बीच में उनको निकालनी पड़ती है, तो फॉर दैट पर्पज मीन्स फॉर देयर डेली ट्रांजेक्शन्स, ओके, फॉर देयर डेली नीड बैंक कैप्ड 15%. ओके, एंड रिमेनिंग मीन्स 85% दे गिव ऑन means in the form of loans. But we consider here 10%. Okay, so let's assume that here 10 lakh rupees are there in bank now. So bank kept, see, a small proportion of deposit is kept as cash by bank. Okay, in your book it is written 15%. Now it is understood that why they kept this amount, because their daily transaction. Okay, means ki depositors in between ki if they withdraw the money, then to satisfy their depositors or to fill their demand, the bank kept small proportion of this amount. So let's consider ki 10%, ki 10 lakh rupees hai hamara, ki iska 10% bank ne rakha. Theek hai, ab hamara jo 9 lakh rupees hai wo humne kya kiya, लोन दिया. ठीक है, 10 लाख का 10% रखा बैंक ने, मीन्स स्मॉल प्रोपोर्शन रखा, और जो 9 लाख रुपीज है उसको लोन दिया. बट हियर की 9 लाख रुपीज उसने लोन दिया, 10 लाख थे उसके पास, अब उसने अपने पास कितना रखा, 1 लाख ना. सो नाउ हियर रिमेंबर वन मोर थिंग दैट द बैंक प्रोवाइड लोन्स on high rate of interest in comparison to here. Here bank give only 5% rate of interest, and here bank charge, let's assume 10% rate of interest. Okay, so here 10% means 9 lakh, 10% means 90,000 na. So here 90,000 rupees means, and here 50. ओके, सो इट इज़ क्लियर कि जब बैंक जब इंटरेस्ट पे करता है तो उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है. ठीक है बेटा, ये वेरी करता है डिफरेंट डिफरेंट बैंक का. ठीक है, हम यहाँ पे सिर्फ अज्यूम करके चल रहे हैं कि लेट्स टेक दैट बैंक गिव 5% इंटरेस्ट ऑन दीज, मीन्स ऑन दीज डिपॉजिट्स, एंड बैंक चार्ज 10% ऑन लोन्स. सो ये जो बोरोवर्स है, जब इन्होंने 9 लाख रुपीज लोन लिया है और जब ये बदले में जब पे करेंगे तो रीपे करेंगे, तो साथ में क्या होगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी, मीन्स हमारे पास कितना पैसा आएगा इसके साथ में, 9.9 लाख. ओके, सो हमारे पास जब बैंक, मीन्स जब बैंक लेगा पैसा, जब ये रीपे करेंगे जो बोरोवर हैं, कि वो 9,90,000 रीपे करेंगे, बिकॉज जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 10% चार्ज किया है किसने, बैंक ने. सो नाउ सी द सिचुएशन कि बैंक के पास टोटल अमाउंट 10 लाख रुपीज था. ठीक है, 1 लाख उसने रखा बिकॉज ऑफ डेली
ट्रांजेक्शन ना. नेक्स्ट थिंग ही मीन्स यूज 9 lakh फॉर लोन्स एंड इन रिटर्न बैंक गेट 9,90,000 रुपीज. ओके, और 1 lakh उसके पास पहले थे. मीन्स यहाँ पर देखो, 1 lakh प्लस 9.9, सो टोटल जो अमाउंट है दैट विल बी 10.9 lakh. ओके, सो हियर इट इज द टोटल अमाउंट दैट एट मीन्स इन द स्टार्टिंग व्हाट वाज द अमाउंट 10 lakh, बट नाउ आफ्टर गेटिंग दिस इंटरेस्ट ऑन दीज लोन्स बैंक हैव दीज मच अमाउंट 10,90,000. नाउ बैंक हैव टू पे ओनली 10,50,000. ओके, सो हियर 10.5 lakh बैंक हैव टू पे टू होम टू दीज डिपॉजिटर्स. ओके, एंड इफ वी सी द डिफरेंस, सो वट विल बी द डिफरेंस, 4 मीन्स 40,000. ओके, सो दिस विल बी द डिफरेंस. नाउ वी कैन से दैट बोरोवर्स मीन्स द बैंक पे द इंटरेस्ट टू द डिपॉजिटर्स एंड चार्ज इंटरेस्ट ऑन द मीन्स बोरोवर्स एंड द डिफरेंस ऑफ दीज टू एक्टिविटीज इट इज कॉल्ड द इनकम ऑफ द बैंक. सो हियर इफ यू टॉक अबाउट दैन वट इज द इनकम 40,000. ओके, सो यहाँ पे जो बैंक की इनकम है दैट विल बी 40,000 एंड फॉर दैट इनकम द बैंक मीन्स जो बैंक है उसके जो वहाँ पे वर्क करते हैं उनकी सैलरी वगैरह अपनी मैनेजमेंट करना, ठीक है, और अपने आगे कोई लोन फैसिलिटीज या फिर कुछ और स्टार्ट करना, अपनी नई स्कीम पे पैसे लगाना, ठीक है, या फिर उसको लोन के लिए यूज़ करना फर्दर. सो ऑल दीज एक्टिविटीज़ बैंक विल परफॉर्म विद द हेल्प ऑफ दिस मनी. सो अप टू हियर इट इज़ क्लियर दैट हाउ दीज लोन एक्टिविटीज़ परफॉर्म बाय द बैंक. फर्स्टली बैंक गेट मनी फ्रॉम डिपॉजिटर्स एंड देन अ स्मॉल प्रपोर्शन ऑफ दैट पार्ट कैप्ट बाय बैंक बिकॉज कि जो डिपॉजिटर्स हैं दे नीड मनी एट एनी टाइम ना, बिकॉज इन डिमांड डिपॉजिट वी लर्न दैट एट एनी टाइम व्हेन डिमांड अराइज द डिपॉजिटर्स दे विदड्रॉ द मनी फ्रॉम द बैंक. सो हियर सो फॉर दीज मीन्स ट्रांजेक्शन द बैंक कैप्ट स्मॉल प्रपोर्शन मीन्स लाइक हियर वी कंसिडर दैट 10%. सो हियर मीन्स एंड रिमेनिंग 9 lakh ही गेव लोन टू द बोरोवर्स एंड इन रिटर्न ही चार्ज rate of interest on borrowers na. So when borrower repay this amount they repay the interest also. Okay, and here one more thing that bank give less rate of interest to the borrow means to the depositors but charge high rate of interest on borrowers. And one more thing about FD also means fixed deposit also we have learned that in fixed deposit the amount that is fixed. Okay, we cannot withdraw that at any time. So here की deposits जो होते हैं उनमें कुछ fixed deposits भी होते हैं. अब bank क्या करता है कि fixed deposits पे depositors को high rate of interest provide करता है. Suppose कि जो demand deposit है उस पर 5%, जब FD है तो उस पर 10% और 8%. Because in the that situation the bank is confident or you can say कि bank क्या है कि वो उसको कॉन्फिडेंट है या फिर उसको पता है कि इस पर्टिकुलर टाइम के लिए ये पर्सन मेरे पास नहीं आएगा. मीन्स ये 5 lakh रुपीज़ की FD है तो जो पर्सन है जिसने FD कराई है कि वो 5 years के लिए इसको विड्रॉ नहीं करेगा, तो हम इसको 5 year के लिए यूज़ कर सकते हैं किसमें, लोन एक्टिविटीज़ में. ओके, कि हम इसको लोगों को लोन दे सकते हैं और हम इससे इंटरेस्ट ले सकते हैं, ठीक है. तो इसलिए क्या है कि जो बैंक्स है जो FD पर वो हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट प्रोवाइड करते हैं डिपॉजिटर्स को. सो अंडरस्टूड नाउ दिस इज अंडरस्टूड ना दैट व्हाई दे कैप्ट द स्मॉल प्रोपोर्शन फॉर द डेली ट्रांजेक्शन ना. एंड द नेक्स्ट थिंग बैंक वर्क एज अ इंटरमीडिएटर का. सो इंटरमीडिएटरी वर्क है ना ये कि डिपॉजिटर से पैसा लिया, जिनके पास सरप्लस मनी है उनको
डिपॉजिट किया, उनको सेफ्टी प्रोवाइड किया, उनको रेट ऑफ इंटरेस्ट प्रोवाइड कराता है. एंड द सेकेंड थिंग हियर, बोरोवर्स मीन्स दोज नीड द मनी. ओके, बैंक उनको क्या प्रोवाइड कराता है? लोन्स प्रोवाइड कराता है, और बदले में इन रिटर्न बैंक चार्ज रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन देम. ओके, एंड नेक्स्ट थिंग, चार्ज हायर रेट ऑफ लोन्स देन व्हाट दे ऑफर ऑन डिपॉजिट्स. अंडरस्टूड दिस थिंग ऑल्सो? मीन्स डिपॉजिटर्स को जो ऑफर करते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट बैंक, उससे हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट किस पे चार्ज करता है? बोरोवर पे. सो दिस ऑल थिंग्स डन बाय द बैंक. नाउ द नेक्स्ट थिंग इज कि जो लोन एक्टिविटीज हैं दे प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन आर नेशनल डेवलपमेंट ऑल्सो, इन आर मीन्स फॉर द ग्रोथ ऑफ GDP ऑल्सो. नाउ द क्वेश्चन इज दिस दैट हाउ, कि बैंक तो क्या करते हैं? बैंक सिर्फ डिपॉजिटर्स जो होते हैं उनका अमाउंट डिपॉजिट करते हैं, ठीक है, और फिर जो बोरोवर्स होते हैं उनको लोन प्रोवाइड करते हैं, और साथ में जो अपनी इनकम है उसको जनरेट करते हैं. बट हाउ दिस टाइप ऑफ एक्टिविटीज हेल्प इन द ग्रोथ ऑफ GDP? नाउ बेटा सी, रिमेंबर हियर कि जब बैंक है, जब ये जो नीडी पर्सन है, मीन जो बिजनेस पर्सन है या फिर फार्मर है, सॉरी, जब उनको लोन प्रोवाइड कराया इन्होंने, तो जो बिजनेस पर्सन है उसने इंडस्ट्री सेटअप की, ठीक है, इंडस्ट्री सेटअप की, तो सपोज कि उसकी इंडस्ट्री ने बहुत ज़्यादा ग्रोथ की, तो उससे क्या हुआ? अल्टीमेटली हमारी GDP इंक्रीज होगी ना. ऐसे जो फार्मर, उन्होंने लोन लिया, बहुत सारी क्रॉप्स ग्रो की, तो उससे क्या हुआ? GDP पे इफेक्ट आएगा, GDP ग्रो करेगी ना. सो इन दिस वे, सॉरी, इनडायरेक्टली दिस हेल्प इन द मीन्स इन द डेवलपमेंट और इन द ग्रोथ ऑफ द GDP ऑल्सो. ओके, नाउ अंडरस्टूड मीन्स दिस एक्टिविटीज हेल्प इन थ्री वेज. फर्स्ट, डिपॉजिटर्स की हेल्प होती है, सेकेंड, बोरोवर्स की हेल्प होती है, एंड द थर्ड, कि जो हमारी GDP